Hey, hi, good morning. हेलो, हे प्रतीक, गुड मॉर्निंग। हे प्रतीक, हाय सर, ये हाय, गुड मॉर्निंग। गुड मॉर्निंग सर। या हाउ आर यू? फाइन सर, एंड यू? या आई एम गुड, थैंक्स यार। यू आर ओनली हियर राइट टुडे? यस सर। सर कुणाल ओके सर देयर सिटिंग माय साइड। ओके, कुणाल इज यू? हाँ यस सर, कम माइन सर। ओके, हाय कुणाल, गुड मॉर्निंग। कुणाल भाई सर। यस सर, ओके, हाय मैन, ओके, डोंट यस सर। बी ऑन म्यूट, ओके, ओके दिस इज सर, द इंटरेक्टिव सेशंस, ओके, आई एम नॉट गोइंग सम टू नॉइज बैन, सर। ओके, तो लेट मी शेयर माय स्क्रीन हियर, ओके, ओके, माय स्क्रीन इज विजिबल, राइट? यस सर। सुपर, ओके शोइंग मल्टीपल थिंग्स, जस्ट ओके, नाउ व्हाई शोइंग मल्टीपल स्क्रीन यार? आई डोंट नो व्हाट वी कैन सी हियर। वी कैन सी द सिलेबस, राइट? व्हाट वी शेयर विथ यू। हेलो, हाँ यस सर। ओके ओके, तो लाइक अर्लियर, ओके, द कोर पाइथन सिलेबस वी हैव शेयर, लाइक इंट्रोडक्शन टू पाइथन लैंग्वेज, डाउनलोड एंड इंस्टॉल एवरीथिंग, लाइक दिस ऑल द चेकलिस्ट वी कैन सी, करेक्ट? आई कैनॉट हियर यू गाइज, यस सर। ओके फाइन्स, ओके, नाउ फर्स्ट, ओके, द वन बाई वन टॉपिक विल ट्राई टू कवर, सो के नॉट इन द सिक्वेंस मैनर, सो के एज पर द लाइक कन्वीनियंट, ओके, विल गो वन बाई वन, ओके, तो फर्स्ट, ओके, द बेसिक थिंग्स आई हैव प्रिपेयर, लाइक वाट इज द पाइथन्स, ओके, तो एंड दिस डॉक्यूमेंट्स वन डे बाई डे आई विल गो, आई विल शेयर विथ यू, ओके, द पीपीटी काइंड ऑफ द थिंग्स, ओके, इन हरी आई प्रिपेयर बेसिक थिंग्स, ओके, लाइक टूडे विल गो, ओके, एंड ट्राई टू कवर लाइक सम बेसिक्स, ओके, फ्रॉम द स्टार्टिंग इंट्रोडक्शन टू द पाइथन्स, हाउ विल डाउनलोड एंड इंस्टॉल द पाइथन्स, ऑलरेडी आई नो वी डिड, ओके, एवरीथिंग्स, बट विल गो, ओके, इन क्विकली, ओके,
Fine? Okay, Yeah. fine, sir. The introduction to like Python, okay, like Python, okay, like the kind, okay, high levels, okay, object oriented programming language, okay, that was the like history created by the Guido. It is called as a, like general purpose programming language, right? And mostly the Python's okay used in the web development, software development, game, AI, ML, and the data analytics, okay. But the mostly and the hot demand of the Python is AI, ML, and the data analytics. Okay, people are using in the web development also, but most of the software development, web development, earlier Java people are preferring, okay, Java, Angular, JS, and all the things. But today, Python become popular only because of AI, ML, and the data analytics, data science area. Okay, so in the today industry, if you see like most of the like 60-70%, okay, already, okay, the things has been switched to the Pythons, and in upcoming futures, okay, I believe, okay, like 80-90% technology will be shifted to Pythons, okay, because in upcoming day, all the technologies just going to shift in the big data, and the for the big data, mostly the backbone is the Pythons, okay, because the PySpark, Spark, everything, and the machine learning, data science concept, everywhere, okay, they are using the Pythons, okay. These are the basic things, okay. The now we'll go and like key Pythons is like plugins or the like how we'll installs and how we'll use, right? The Pythons, okay, is the free and open source, okay. And we can install Pythons, okay. The like simply we have we know right how to install these Pythons, okay. So simply we can install the Python from here. You already installed, we need to install here. See the Pythons 2, 3, all the versions are available here. Okay. So every day, okay, in the like we can see the like most of the versions are coming. Okay. The mostly people are using 3.6, 3.7. Okay. Earlier they were using the 2. Python 2 and now Python 3 is going. Okay. Every month, okay, like 2 months, 3 upcoming months, okay, new versions come with the Python. The some basic modifications and some bugs are in the Python, okay, that they fix, okay, and come with the new like release, okay. Currently, Python 2 and the 3 are in markets, okay. If you see here, 3 all the versions and the 2 all the versions, okay. Later we'll see, okay, the what is the like actual difference in the Python 2 and Python 3. Fine. Okay, the here's okay, like if you want to download anything, so okay, we can download and install it. Okay, now I'm coming to the Pythons. Okay, like once we like download, like where we'll write the Pythons code, right? In the desktop, notepad, if you write the Pythons, okay, we cannot execute it, right? Simply, I'm telling you. So, Pythons, like we need some ID environment where we can write the code. For that, okay, the PyCharm, Visual Studio, Anaconda, Atoms, lots, okay, too many IDs, okay. So mainly we'll see, okay, the PyCharm and the Anaconda, okay. So like PyCharm, I ask you to download. Yes, sir, I have installed. Sir, both I have, Anaconda and PyCharm. PyCharm both already installed, so okay. Yes, sir. Okay, the Pythons, okay, if you see the Python download here, I'll show you. PyCharm download, right? So here we can see one is the professional, second one is the community versions. Okay, if you come in the industry, okay, PyCharm is not free. Okay, for professionals, okay, all the company recommended to use the professional versions. Okay, and here, okay, company purchase the license. Okay, and they provide the license and we will use it. Okay, that is the professional, for the professional. Community version is a pure Pythons, okay. And here if you want, you can use the trial versions, but it will throw the like some, so after the limit, sometimes it will throw. Sir, I think trial version is there up to 30 days, no? 100. Yes, yes, yeah. So for the learning purpose, mainly we prefer the community versions, is the free completely, okay. So here, okay, but yeah, if you work in the industry, we'll use the professional versions, okay. When I like downloading, so okay, simply we have to download this once, okay. So now I downloaded the PyCharm.
okay, and second one is the anaconda. Okay, anaconda is not for the web development, it means mostly used for the data analytics. Okay, anaconda, if you see, anaconda is free. Okay, it's free for everyone. Okay, anaconda we can see, yes, okay, we can download it. Okay, anaconda I think already we have downloaded, right? Yes sir. Sir, in that there are many apps for Python, PyCharm, Spider. Gamma spiders, yeah, I'll show you that. There are four more apps. Okay, so one by one go and see, right, what is the use of everyone's. Okay, see, this is the anaconda. Okay, I'm coming to the home page first. Fine. We can see here, right? Hello. Yes, sir. Okay. Please be active in the session there. Okay. Sometimes, okay, I feel okay, you are not listening to me and some internet issue. Please be active. Okay. Okay. Anaconda, right? See, this is also the mostly is the data analytics tools. Okay, and here we'll use the Pythons. Okay, if you see the Jupyter, okay, Spider, okay, and this is the RStudio. Yes. RStudio and Jupyter Lab, Gluevis, I have not used and I don't see more useful. Okay, but here three tools are important for us: Jupyter Notebook, Spider, okay, and RStudio. Okay. So Jupyter and Spider is both provide the Python interface, okay, to write the code, execute the code, do the data analytics and all. Okay, now RStudio, okay, R is the different language. Okay, it's like Python, Java, R is the separate language. Okay, this is also the data analytics language used for the machine learning, data science. Okay. So earlier when data science come in picture, okay, before 5 years, 10 years back, if you go in the past, okay, so everywhere in that industry for the data science, people are using the R code. Okay. And now the Python is became the more popular compared to R. So for the data analytics, the data science, AI, ML, people are switching from R to Python. Getting my point? Yes, sir. Okay. तो अभी जो इंडस्ट्री में हो रहा है 90% चीजें क्या हो रही है कि आर का अब यूज क्या है. पहले तो मतलब जितने प्रोजेक्ट हुए थे डेटा साइंस के ऑल आर इम्प्लीमेंटेड इन आर. ओके, नाउ अभी पाइथन्स में क्यों स्विच हो रहे हैं, दिस इज द फर्स्ट रीजन, राइट. तो आर में बहुत सारे लिमिटेशन है एंड द पाइथन्स में जितनी सारी चीजें आई ऑल आर द ओपन सोर्स. ओके, एंड इट्स द फ्री, जितने लाइब्रेरी है सब कुछ फ्री है. अन कंपेयर टू आर, पाइथन इज टू मच फास्ट. ओके, एंड जैसे डेवलपमेंट हो रहा है तो पाइथन में जितने न्यू टेक्नोलॉजी हर दिन नए नए पैकेज आते हैं जितने आर में नहीं आ रहे हैं, ठीक है. तो उसके कारण क्या हुआ कि पाइथन का डे बाई डे जितने डेटा साइंस के कंसेप्ट थे उसमें ज्यादा लाइब्रेरी आ गई, ज्यादा एडवांस फीचर आ गया, तो पीपल आर स्विचिंग फ्रॉम आर टू पाइथन. ओके, तो इफ यू गो इन द इंडस्ट्री आपको दो प्रकार के डेटा साइंस में जॉब है. एक है कि आर टू पाइथन माइग्रेशन. माइग्रेशन आप समझ रहे हो क्या? यस सर. आर टू पाइथन माइग्रेशन मतलब मीन व्हाट सर? आई डोंट नो. ओके, सपोज माइग्रेशन का मतलब क्या होता है? कन्वर्जन, ट्रांसफॉर्मेशन, राइट. ओके, माइग्रेशन मतलब इंडिया टू ऑस्ट्रेलिया माइग्रेशन, मतलब हम इंडिया में रहते थे ऑस्ट्रेलिया चले गए, राइट. तीन सिंपल ओके, सपोज करो कि एक जावा में एक आपका एप्लीकेशन बना हुआ वेब एप्लीकेशन. ओके, इफ यू से लाइक कि माइग्रेशन फ्रॉम जावा टू पाइथन, तो क्या होगा, जितने सारे को उसके लॉजिक है, एवरीथिंग जो बिजनेस लॉजिक है उसको हम लोग क्या करेंगे, हम जावा से पाइथन में कन्वर्ट करेंगे और जो न्यू फीचर्स आएंगे उसको हम लोग फिर से पाइथन में लिखेंगे. आर में भी ऐसा ही है कि आर में जितने डेटा साइंस के प्रोजेक्ट बने हैं, सपोज करो आप यूट्यूब में जाते हो, राइट. तो यूट्यूब में आप देखते हो कि एक वीडियो सर्च करते हो तो आपसे सिमिलर बहुत सारे वीडियो मिलते हैं ना. यस yes. आप कभी वीडियो देख रहे हो तो आपका बेसिस ऑफ द योर हिस्ट्री, आपने कौन कौन सा वीडियो देखा उसके भी बेसिस पर आपको रिकमेंडेशन आता है. यस yes.
आप गूगल में कुछ सर्च करते हो तो आपको फेसबुक पर नोटिफिकेशन आने लगता है उससे रिलेटेड, आपने देखा है चीज, ऑब्जर्व किया है? यस, आता है सर, ओके, रिकमेंडेड आता है सर नीचे। हाँ, तो जितने सारे चीजें हैं एक डेटा साइंस के कंसेप्ट, ठीक है। तो ये जो चीजें थी आपका पहले आर में इम्प्लीमेंट था, डे बाय डे इसको आर हम लोग क्या कर रहे हैं, इंडस्ट्री में जो भी कर रहे हैं उसको पाइथन के में मूव कर रहे हैं। तो जो भी डेवलपमेंट, या तो न्यू डेवलपमेंट होगा या तो एग्जिस्टिंग डेवलपमेंट का क्या होगा, माइग्रेशन होगा, ठीक है। एग्जिस्टिंग डेवलपमेंट का जो माइग्रेशन होगा वो क्या होगा, आर से पाइथन में होगा। तो इसलिए जो डेटा एनालिटिक्स में आप देखोगे कहीं भी जाओगे तो आर कहीं ना कहीं पिक्चर में आता है, गेटिंग ए पॉइंट। तो इसलिए आपको यहाँ पर आर स्टूडियो दिख रहा है, ठीक है। और ये जुपिटर और स्पाइडर जो है आपका क्या है, पाइथन्स में है, ठीक है। यहाँ पर एक होम पेज है, ठीक है। होम पेज में आप देख रहे हो जितने सारे एप्लीकेशन हैं। तो एक हर चीज का क्या होता है, इन्वायरमेंट होता है। तो आप देखोगे यहाँ पर इन्वायरमेंट है, ठीक है। तो इन्वायरमेंट क्या है कि एक तरह से आप अपना एक वर्चुअली इन्वायरमेंट बना रहे हो, ठीक है। कि वहां पर क्या होगा कि इससे रिलेटेड जो चीजें होगी एक सेपरेट फोल्डर में होगी, है ना। तो अलग अलग हम स्प्लिट कर रहे हैं इन्वायरमेंट का। सपोज करो कि आपको इसी एनाकोंडा है, राइट। एनाकोंडा पर मान लो एक पाइथन का पैकेज है, ये तो पहला हो गया पाइथन, ठीक है। अब पाइथन के बाद आपका मान लो कि एक पांडास करके एक लाइब्रेरी है, बाद में हम पढ़ेंगे क्या है, ठीक है। तो हर एक चीज का वर्जन होता है, राइट। अब जावा पढ़ो, सी पढ़ो, पाइथन पढ़ो, राइट। तो इसके भी कोई वर्जन हो गए होंगे ना। सपोज करो 2.1 हुआ, 2.1 पर आपने कुछ तो एप्लीकेशन या कोड लिखा आपने, राइट। अब आपको सपोज करो कि एक फिर से लिखना है पांडास 2.4 पर, है ना। तो आप क्या करोगे, आप इसको डिलीट करोगे, क्या? तो हम क्या करेंगे, एक अलग अलग इन्वायरमेंट बना लेंगे। एक इन्वायरमेंट यहाँ होगा जिसपे हम लोग क्या करेंगे, पांडास 2.1 का इंस्टॉल करेंगे। एक इन्वायरमेंट होगा टू, जहां पर पांडास 4 को इंस्टॉल करेंगे। तो हमको दो बार एनाकोंडा इंस्टॉल करने की जरूरत नहीं है ना। यस सर, ओके। तो ये सी होता है इन्वायरमेंट, कहते हैं। देखो इन्वायरमेंट आपका हो गया एक, पहले हम क्या करते हैं कि कोई भी एनाकोंडा में पहले हम लोग एक इन्वायरमेंट क्रिएट करते हैं, और उसको पाइथन में आप जाओगे, जावा में जाओगे, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, वर्चुअल इन्वायरमेंट बोलते हैं। वर्चुअल इन्वायरमेंट, इन्वायरमेंट वेयर जहाँ पर हम जितने प्रीरिक्विजिट है, लाइब्रेरीज हैं, एग्जिस्टिंग जो भी कॉन्फ़िगरेशन है उसको हम लोग को इंस्टॉल करके रखते हैं, ठीक है। क्यों, वर्चुअली वहां से वो सारा डिटेल्स लेगा, ठीक है। तो मान लो हमने क्या किया यहाँ पर, पाइथन 1 जो भी है, कुछ भी इन्वायरमेंट हम लोग दे दिए, ठीक है। अब देखो आपको पैकेज मिल रहे हैं दो, हमने क्या बोला था अभी, एनाकोंडा जो आता है दो चीजों में आता है, यस, पाइथन से आर है। आप दोनों सिलेक्ट करना चाहते हो तो दोनों हो जाएगा, ठीक है। एक करना चाहते हो तो एक होगा, जिसमें पाइथन से पढ़ना। और पाइथन में भी देखो ये कितने सारे हैं, ठीक है, 3 है, 3.6 है, 2.7 है, राइट। तो हम लोग आइडियली 3.6 ले ले रहे हैं फिलहाल, ठीक है। बाद में देखेंगे 2.7 का क्या डिफरेंस है। और सपोज करो कि कुछ कोड हमें 2.7 में लिखना है, तो इजीली यहाँ से हम सिलेक्ट कर सकते हैं ना। हाँ, तो ये हो गया हमारा इन्वायरमेंट क्रिएट करने का। पाइथन में भी देखेंगे हम लोग, ठीक है। तो ये चीजें क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पर आपको सब लोग पढ़ाए होंगे सीएमडी से, ठीक है। कहीं आप पढ़ोगे तो यहाँ से भी इंस्टॉल होती है लाइब्रेरी, ठीक है। बट ये क्या होगी, बाय डिफॉल्ट लोकेशन पर इंस्टॉल हो जाएगी, समझो ना। तो बार बार आप एक ही लाइब्रेरी को दो बार तीन बार इंस्टॉल करना चाहते हो अलग अलग वर्जन पर, क्या होगा, तो एक ओवरराइट होगा, दूसरा न्यू इंस्टॉल होगा, करेक्ट। यस, यहाँ पर क्या हो रहा है, हम लोग डिफरेंट डिफरेंट लोकेशन दे रहे हैं, देख रहे हो ना। एक इन्वायरमेंट अलग बना दिए, दूसरा इन्वायरमेंट अलग बनाएंगे, तीसरा इन्वायरमेंट अलग बनाएंगे। तो हम अगर सपोज करो कि एक पांडा नाम की लाइब्रेरी है, उसको 5 times इंस्टॉल करना चाहते हैं अलग अलग वर्जन से, तो हम लोग वो भी कर सकते, राइट। और सारे की प्रॉपर्टी 2.1 की, 2.2 की, सबकी क्या होगी, इंडिविजुअल होगी, जिसका हम सिलेक्ट करेंगे उसके अकॉर्डिंग वो काम करेगा। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, ओवरराइट नहीं होगा, ठीक है। यस, तो ये अभी आप लोग करो, आपने किया गया अभी सर, करता है, ठीक है।
ये चीजें पता था आपको? नहीं सर, मैंने खाली है सर वहां पे ना स्पाइडर में जाके नॉर्मल कोडिंग करने को बोला था, वो किया था, मतलब ठीक हेलो वर्ड प्रिंट ए प्लस बी वो ऐसा। वो करेंगे हम लोग। ठीक है, अब देखो यहाँ पर हम होम पे आ गए। ठीक है, हाँ अब देखो यहाँ पर इन्वायरमेंट कितने हैं। बेस रूट बाय डिफॉल्ट आया था, एक मैंने पहले क्रिएट किया था टेंसर फ्लो डीप लर्निंग का, एक आपके सामने मैंने किया पाइथन। पाइथन ऑन ठीक है, अब पाइथन का मैंने देखो, अब यहाँ पर क्या है, स्पाइडर है, बैठे देख रहे हो ना अभी क्या हो रहा है, स्पाइडर है, जुपिटर है। ठीक है, तो जुपिटर को भी क्या करना पड़ेगा, हमको इंस्टॉल करना पड़ेगा, आर स्टूडियो को भी इंस्टॉल करना पड़ेगा। यहाँ पर अवेलेबल नहीं है इस इन्वायरमेंट में। ठीक है, और इस नहीं। इन्वायरमेंट में आप जाओगे तो देखो, देखो यहाँ पर लॉन्च करना है, मतलब ये पहले से इंस्टॉल्ड है। यस गेटिंग अ पॉइंट? तो अभी हम बेस रूट में जाओगे तो देखो, ये तो बाय डिफॉल्ट है, तो यहाँ पर आपको मिलेगा शायद। ठीक है, तो हमने नया जो बनाया उसमें चलते हैं। तो देखो ये क्या कर रहा है, इंस्टॉलिंग एप्लीकेशन। तो जो इन्वायरमेंट हमने क्रिएट किया उस इन्वायरमेंट पर क्या कर रहा है, वो उस लोकेशन पर जाके ये आपका इंस्टॉल कर रहा है। समझ रहे हो ना, पाइथन वन देख रहे हैं ना आपको इन्वायरमेंट, पाइथन वन। यस सर। तो वहां पर ये जाके आपको क्या किया, इसने जुपिटर को इंस्टॉल कर दिया। ठीक है, सिमिलरली हमको क्या करना है, अपने को देखना है उसका, किसका, पाइचम का। ठीक है, पाइचम अभी मैंने डाउनलोड किया था, इसको हम लोग इंस्टॉल करेंगे। ठीक है, आप पाथ चेंज कर सकते हो, नहीं भी कर सकते हो, राइट, इट्स श्योर। ठीक है, अब क्या है कि पाइचम का शॉर्टकट क्रिएट करना है, यस, कितना है ये आप समझ रहे हो ना, क्या है, अपडेट पाइथन वेरिएबल्स, राइट। ये बिन फोल्डर में आपको क्या करना पड़ता है, पाइथन का पाथ सेट करना पड़ता है। यहाँ ऑटोमेटिक ये कर देगा, नहीं तो आपको मैनुअली जाके इन्वायरमेंट वेरिएबल में एडवांस के थ्रू, पता है ना कहाँ सेट करते हैं, हाँ सिस्टम कॉन्फ़िगरेशन से जाके आपको करना होगा, तो हम डायरेक्ट कर दे रहे हैं। सर, जब इंस्टॉल किया सर हम लाइसेंस की मांग रहे थे। लाइसेंस की नहीं मांगेगा, आपने कम्युनिटी वर्जन नहीं किया क्या? नहीं वो किया स्टार्टिंग, उनका स्टार्टिंग में जब किया था ना मैंने इंस्टॉल तब। नहीं, आप अगर सुनो, आप अगर प्रोफेशनल वर्जन पे जाओगे तो लाइसेंस की आपसे मांगेगा, कम्युनिटी वर्जन लोगे तो आपको लाइसेंस की नहीं मांगेगा। ठीक है, सर मैंने अभी दिखाया था ना आपको यहाँ पर। ये मैंने इंस्टॉल किया ना तो एनाकोंडा में एप्लीकेशन में वहां दिख रहा था सॉफ्टवेयर पाइथन का, वहां से ही लॉन्च होता है। हाँ, वहां से भी होता है, अनाकोंडा भी प्रोवाइड करता है आपको ये। ठीक है, पाइचम जो है अनाकोंडा में भी रहता है। ठीक है, नया अनाकोंडा यस करोगे ना, अभी रिसेंट अनाकोंडा लेटेस्ट वर्जन, तो वहां भी हाँ पाइचम है। उसमें है सर पाइथन। हाँ, तो भी फिर पाइचाम को क्या करना पड़ता है, आपको यहाँ इंस्टॉल करना पड़ता है, जिसे जुपिटर को किया। ठीक है, तब पाइचाम है, देखो जुपिटर हमारा आ गया, हम इसको लॉन्च कर रहे हैं। सर वहां से लॉन्च किया तो कोई दिक्कत नहीं ना कहाँ से, यहाँ से, एनाकोंडा अनाकोंडा से भी आप पाइचाम को लॉन्च कर सकते हो। हाँ। अच्छा तो वो मेरे को दिख रहा सर यहाँ पे है, मेरे अवेलेबल है। तो आप अनाकोंडा को वहां से भी, लेकिन पाइचाम्स को जेनरली हम लोग क्या है, मेन आईडी है, तो इसको हम लोग लोकल से ही अपना यूज करते हैं, समझे क्या। अभी देखो ये हमारा बन गया। ठीक है, ये अनाकोंडा के अंदर देखो, अभी पहला चीज क्या है यहाँ पर, ठीक है,
फोल्डर्स है, ठीक है। तो यहाँ से पहला हम लोग क्या होता है, फोल्डर्स है, पाइथन से, टर्मिनल्स है, टेक्स्ट फाइल्स है, ठीक है। टर्मिनल्स होता है जो कि सिंपली कोई भी आपको कमांड इंस्टॉल करना है, जो भी करना है, ठीक है। तो एक हम फोल्डर पहले बनाएंगे अपना, ठीक है। तो लास्ट मॉडिफाइड हो गया, तो इनफाइड नाम का फोल्डर बन गया, ठीक है। अब हम क्या लिख देंगे, पाइथन ये हो गया। अब देखो यहां पर हमने क्या किया था कि अब देखो यहां पर क्या आ रहा है, पाइथन सिलेक्ट करने का आ रहा है, नोटबुक का आ रहा है ना, टर्मिनल्स का, ठीक है। तो अभी देखो यहां पर क्या हुआ कि हम कुछ भी लिखते हैं प्रिंट, ओके, ठीक है। अब हमने क्या है, पाइथन वन हो गया। अब मैं आपको दिखाता हूं, यहां पर कुछ करो कि एक लाइब्रेरी, हम पांडा की बात कर रहे थे, ठीक है। तो कोई भी लाइब्रेरी जो पाइथन में हम लोग क्या करते हैं, अगर उसको हम लोग इंपोर्ट करते हैं, ठीक है, पीडी पांडा एज पीडी ना सर, एज ए पीडी, मतलब वो शॉर्टकट नाम देते हैं। अच्छा। ये देखो क्या बोल रहा है, नो मॉड्यूल फाउंड, मतलब ये मॉड्यूल अवेलेबल नहीं, नहीं, ठीक है। अब मैं एनवायरमेंट का आपको डिफरेंस दिखाता हूँ, मैंने इसको बंद कर दिया। अब मैंने क्या किया, एनवायरमेंट को चेंज किया, अब मैंने फिर से लॉन्च किया जुपिटर को। तो इस एनवायरमेंट के अंदर मैंने क्या किया था, पांडा को इंस्टॉल करके रखा हूं, देखो, ठीक है। हमने क्या किया, इंपोर्ट पांडा जाए पीडी, अपना पाइचम में इंस्टॉल हो गया। देखो तो पांडा यहाँ पर क्या हुआ, पांडा जो हुआ हो गया ना, यस इंपोर्ट हो गया, ठीक है। तो ब्लैक डेटा फ्रेम मैंने क्रिएट किया, वो सब आगे का है, चीजें बाद में बताऊंगा। तो मतलब क्या हुआ कि अलग अलग इन्वायरमेंट में अगर पांडा इंस्टॉल है यहाँ पर तो काम कर रहा है, वहां नहीं इंस्टॉल है तो नहीं काम कर रहा है, ठीक है। तो अभी हमको ये चीजें समझा, तो अगर मान लो कि हम क्या करेंगे, अपने इन्वायरमेंट पर हम लोग आएंगे, हमने जो इन्वायरमेंट अपना क्रिएट किया है उसी पर हम लोग पढ़ेंगे, है ना। देखो यहाँ पाइचम आ रहा है, यहां से भी कर सकते हो, ठीक है। तो इसको हम लॉन्च करेंगे, ठीक है, यहां पर आ गया। अब कोई भी लाइब्रेरी पाइथन में जो इंस्टॉल होता है, पिप करके बाय डिफॉल्ट एक कमांड होता है। तो जैसे आप पाइथन इंस्टॉल करते हो, पिप कम्स बाय डिफॉल्ट, ओके। तो अभी आप सीएमडी में भी जाओगे, ठीक है, तो इतना पाइथन, ठीक है, इसको रीस्टार्ट करना पड़ेगा, पाइथन वेरिएबल सेट नहीं हुआ है वहां पर, ठीक है, क्योंकि पाइथन को मैंने इंस्टॉल किया था। तो दो तरीके से करते हैं, पहले एनाकोंडा के बारे में देखते हैं, ठीक है। एनाकोंडा के बारे में मान लो कि ये आपका इन्वायरमेंट था, राइट, है ना, हाँ, हमारा इन्वायरमेंट जो था, ठीक है। तो हमारा इन्वायरमेंट पहला कौन सा सेलेक्ट किया हमने, ए, ठीक है। तो आप देखो यहाँ पर इंस्टॉल लाइब्रेरी कौन कौन सी है, हमारा ये वाला है ना। तो इंस्टॉल लाइब्रेरी में आप जाओगे तो इतना ही लाइब्रेरी हमारे पास इंस्टॉल्ड है, देख रहा हो ना, 21 पैकेज, ठीक है। अवेलेबल में जाओगे, ऑल में कितना पैकेजेज है इसके अंदर, 8400,
बाय डिफॉल्ट कितना इंस्टॉल्ड हुआ है? 81 राइट। तो अभी देखो, तो अभी हमने इन्वायरमेंट सेलेक्ट किया था अपना, कौन सा? पाइथन 1 वाला, ठीक है। हमारा पांडा काम नहीं कर रहा था, ठीक है। तो क्या करेंगे हम लोग, यहाँ पर हॉल में जाएंगे, यहाँ सर्च करेंगे पांडा। आया ना ये पांडा, देखो। यस सर, ठीक है। देखो वर्जन से कितना है, 1.1 है, ठीक है। तो वर्जन भी चेंज होता है यहाँ से, ठीक है। आप वर्जन भी चेंज कर सकते हो, और इसको अप्लाई करोगे। तो क्या होगा, इंस्टॉल हो जाएगा। एक तरीका क्या हुआ हमारा एनाकोंडा में इंस्टॉल करने का यहाँ से, और दूसरा तरीका क्या होगा कमांड से भी करेंगे, वो भी दिखाता हूँ कैसे करेंगे, ठीक है। अब देखो, ये पांडा को हम लोग इंस्टॉल कर रहे हैं, तो इसके साथ बाय डिफॉल्ट क्या क्या इंस्टॉल हो रहा है? नमपी भी हो रहा है, पीटी जेड हो रहा है, नमपी जेड हो रहा है, ये सारे पैकेजेस क्या हो रहा है, ये सारे प्री रिक्विजिट हैं इस पांडा पैकेज के। तो ये बाय डिफॉल्ट इंस्टॉल हो जाएगा। प्री रिक्विजिट आप समझ रहे हो ना, कि ये चीजें उसके साथ आते ही आते हैं बाय डिफॉल्ट, होता ना, कुछ पैकेज खरीद रहे हैं, सब्सक्रिप्शन ले रहे हैं, तो ये चीजें बाय डिफॉल्ट उसके अंदर आती है, राइट। टाटा स्काई का हम रिचार्ज कर रहे हैं, तो कुछ कुछ चैनल्स हैं, राइट, बाय डिफॉल्ट आते हैं। इस तरह से यहाँ भी है कि कुछ कुछ पैकेजेज हैं उसको बाय डिफॉल्ट है। तो ये हम इंस्टॉल कर दिए, देखो मैं आप लोगों को पाइथन भी सिखाऊंगा तो उसी अंदाज में सिखाऊंगा कि कल जाके आपका इंटरेस्ट डेटा साइंस या AIML के तरफ आए, समझ रहा हूँ ना। क्योंकि फाइनल क्या है अपना जर्नी, आपको पाइथन सीख के जॉब नहीं मिलने वाला है ना। हाँ, तो पाइथन से है कि बेसिक से, हम पाइथन बेसिक से जाएंगे। जब आप कंफर्ट हो जाओगे, पूरा पाइथन कंप्लीट हो जाएगा हमारा कोर्सेस, आप लोग थोड़ा प्रैक्टिस करोगे, फिर कंफर्टेबल हो जाओगे, तो फिर हम लोग नेक्स्ट, अगर आप लोग का प्रोग्राम इंटरेस्ट रहेगा तो नेक्स्ट हम प्रोग्राम लॉन्च करेंगे। अगर यहाँ से नहीं करोगे, कहीं से भी करोगे, तो फ्यूचर में मतलब मेरा ये बोलने का, IT में आपको करियर चाहिए तो ओनली पाइथन से करियर नहीं होगा, ये बस इंट्री पॉइंट है, समझ रहे हो ना। फिर आपको डेटा एनालिसिस, मशीन लर्निंग, कुछ ना कुछ सीखना ही पड़ेगा। यस, वो मतलब ये है कि हम थियोरेटिकल नहीं जाएंगे, हम प्रैक्टिकल वे में जाएंगे, पाइथन भी सीखेंगे तो लगेगा कि हाँ 10% 15% हमने डेटा एनालिसिस मशीन लर्निंग के बारे में एटलीस्ट जानता तो हूँ कि कैसे होता होगा, क्या होता होगा, है ना। तो आप पाइथन सीखोगे तो मैं जब खत्म करूंगा कोर्स, तो आपको 10-15% डेटा एनालिटिक्स का कम से कम ऊपर से नॉलेज रहेगा। यस, अगर मैंने इंस्टॉल कर दिया, ठीक है। यहाँ पर अब यहाँ पर जाओगे आप, देखोगे इंस्टॉल के अंदर, ठीक है, तो आपको पांडा दिखेगा कहीं ना कहीं, नहीं दिखता है इसको रिफ्रेश करना पड़ेगा, ठीक है। अबे हमने पैकेज पहले क्या था, पांडा नहीं चल रहा था, नहीं चल रहा था ना अपना, नहीं सर, अब देखते हैं नहीं चल रहा। देखो अभी हो गया, यहाँ पर इंस्टॉल हो गया कि नहीं हो गया, इंपोर्ट हो गया है, मतलब क्या हो गया,
डीआईआर से क्या देखते हैं कि जितने मेथड इसके अंदर सपोर्ट कर रहा हो सारा चीजें हम लोग देखते हैं। ये पांडा जो है ना कौन कौन सा मेथड सपोर्ट कर रहा है उससे हम लोग डीआईआर से उसका देखते हैं डायरेक्टरी सारा, ठीक है। यस तो ये हमारे को पता चल गया कि ये हो गया। अब मान लो कि मैं एक दूसरा लाइब्रेरी इंस्टॉल करना चाहता हूँ, सब डेटा साइंस का लाइब्रेरी है, ठीक है। सपोज करो यहाँ पर एक सीबॉन करके लाइब्रेरी होती है, ठीक है, पाइथन में। सीबॉन्स को अगर मैं यहाँ पर इंपोर्ट करूँ क्या होना चाहिए, प्रो मॉड्यूल, करेक्ट, क्यों? क्योंकि इसको हमने इन्वॉल्व यहाँ पर इंस्टॉल नहीं किया है। इंस्टॉल नहीं किया, हाँ तो या तो इन तो दूसरा तरीका क्या इंस्टॉल करने का, इन्वायरमेंट में जाके यहाँ सेलेक्ट करना पड़ेगा सीबॉन को, ठीक है। सीबॉन को जाके हम सेलेक्ट करेंगे, देखो आ गया ना। दूसरा क्या ऑप्शन है अपने पास, यहाँ से करेंगे आईफोन पी इंस्टॉल, तो दो तरीके से हम अनाकोंडा में लाइब्रेरी को इंस्टॉल करेंगे, समझ में आया ना, एक यहाँ से एक टर्मिनल से। अब ये बताओ कि ये जो हम सीवन को इंस्टॉल कर रहे हैं किस इन्वायरमेंट में जाएगा, हमारे हमने पास जो सिलेक्ट किया है वो हमने किया क्यों, क्योंकि इसको सेलेक्ट करने के बाद ही हम ये जुपिटर को लॉन्च किए हैं, राइट। हाँ अब जिस तो फिर अगर मान लो मैं इसको क्लोज कर देता हूँ, देखो अब इंस्टॉल हो गया है, हाँ ठीक है। इंस्टॉल करने के बाद अगर ये स्टार्ट करोगे आप, रिफ्रेश करना पड़ेगा इसको, ठीक है। अब इसको आप देखो यहाँ पर क्या होगा, तो ये भी इसको सेशंस को पता चलता है कि ये जो हमारा लॉन्च हुआ है जुपिटर कौन से इन्वायरमेंट से लॉन्च हुआ है, राइट। हाँ तो वो चीजें भी इंपॉर्टेंट है। तो अब सीबो नहीं चलेगा, ठीक है। अब हम आते हैं पाइचाम पे, ठीक है। पाइचे हो गया हमारा पाइचम्स, राइट। तो पाइचम्स में क्या करते हैं हम लोग, एक प्रोजेक्ट क्रिएट करते हैं, ठीक है। तो पाइथन्स का प्रोजेक्ट पहले क्रिएट करते हैं, ठीक है। तो प्रोजेक्ट क्रिएट करने के लिए मान लो ये लोकेशन हो गया आपका, ठीक है ना, पाइथन प्रोजेक्ट लर्निंग, हमने नाम दे दिया इसको। अब वर्चुअल इन्वायरमेंट है, तो हम फर्स्ट टाइम कर रहे हैं तो वर्चुअल इन्वायरमेंट तो न्यू इन्वायरमेंट ही होगा, ठीक है। 3.9 हमारा बेस इंटरप्रेटर क्यों होगा, क्योंकि हमने जो इंस्टॉल किया है वो चीज़ें हैं, ठीक है। कभी हम आपको दिखाएंगे सारा कुछ क्या कैसे लेना है, ठीक है। फर्स्ट एक प्रोजेक्ट में क्रिएट कर, तो पाइथन जैसे हमने वो सिलेबस दिया है तो उसका टेंशन मतलब कि मैं आपको सिलेबस ही टच करेगा, प्रोजेक्ट को कैसे यूज करना है, वर्जन कंट्रोल कैसे करना है, गिट का भी मतलब थोड़ा बेसिक बेसिक हम लोग सब कुछ जानेंगे, ठीक है। मेन जो सिलेबस है वो भी कवर करेंगे। ओके मतलब तो होता है ना कि आप कोड कैसे चेक इन करोगे, चेकआउट करोगे, सब कुछ अपन देखेंगे, उसका टेंशन मतलब, ठीक है। तो अब ये देखो आपने क्या किया यहाँ पर, ये सब बाद में बताऊंगा, मेथड क्लास डिफाइन, जस्ट अभी हम सिंपल रन करने सिखा रहे हैं, ठीक है। तो आपने रन किया, देखो प्लीज सेलेक्ट ए वैलिड इंटरप्रेटर, ठीक है।
इंटरप्रेटर का डिमांड कर रहा है, जो भी कर रहा है। तो अब हम लोग करते क्या है यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ हम जाते हैं प्रोजेक्ट में, सेटिंग्स के अंदर, ठीक है। सेटिंग्स के अंदर क्या होता है, प्रोजेक्ट इंटरप्रेटर करके एक चीज़ होती है। तो यहाँ देख लो कोई प्रोजेक्ट इंटरप्रेटर नहीं है। हाँ तो हम लोग जाएंगे ऐड करेंगे, ठीक है। तो ऐड करेंगे तो आपका लोकेशन हो गया, इसका नाम आप कुछ भी दे सकते हो। जैसे हमने अनाकोंडा में कैसे एक वर्चुअल इन्वायरमेंट पाइथन वन बनाया, ठीक है। तो आप हाँ देख सकते हो। अब बेस इंटरप्रेटर क्या होता है कि पाइथन क्या है, एक इंटरप्रेटिंग लैंग्वेज है, ठीक है। तो आपने जितने पाइथन्स के वर्जन इंस्टॉल किए हैं वो बताएगा। तो हमने क्या किया था, ऐड पाथ एक ही किया था पाइथन्स का, है ना। तो यहाँ पर 3.9 ही मेरा इंस्टॉल था, तो ये हो गया, ठीक है। अब मैं इसको ओके करूँगा, तो यहाँ पर एक क्या हो जाएगा, वर्चुअल वी वन नाम का इन्वायरमेंट क्रिएट हो जाएगा। देखो यहाँ वी वन आ गया ना, हाँ ठीक है। अभी देखो यहाँ पर क्या हुआ, हम क्या करेंगे यहाँ पर अप्लाई करें, ठीक है। अब हम इसको एग्जीक्यूट करेंगे। तो हमने प्रिंट स्टेटमेंट क्या दिया है, पाइथन दिया ना, जो नाम पास कर रहे हैं आप, देखो हाय पाइथन आ गया, प्रिंट हो गया है, क्योंकि हमने प्रिंट मेथड को वही दिया था। अब यहाँ भी सपोज करो कि मैं यहाँ पर एक इंपोर्ट लिखता हूँ, पांडाज क्या मार रहा है, यस सर एरर मार रहा है ना, पहले ही दिख रहा है एरर। हाँ क्यों दिख रहा है, क्योंकि पांडा इंस्टॉल नहीं है। तो देखो दो ऑप्शन आ रहा है इसको इंस्टॉल करने का, डायरेक्ट यहाँ से भी आ रहा है ना, क्योंकि ये डायरेक्ट प्रोवाइड कर रहा है। लेकिन पैकेज को इंस्टॉल कैसे करते हैं हम लोग, तो जैसे आपने पाइथन इंटरप्रेटर पर गए, ठीक है, ये देखो। तो हमने क्या किया, ये इंटरप्रेटर हमने लिया था, अभी बनाया था वर्चुअल वन का बनाया था ना। अब इसके अंदर बाय डिफॉल्ट कितने पैकेज हैं, पाइथन रहेगा तो पाइथन पिप को ही सपोर्ट करता है, बाय डिफॉल्ट है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, जाएंगे जैसे एनाकोंडा में किए थे, ठीक है। अब क्या कर देंगे इंस्टॉल, तो कोई भी दोनों तरफ से इन्वायरमेंट क्रिएट करने, पैकेज इंस्टॉल करने, आइदर अनाकोंडा आइदर पाइचम, आपको समझा क्या, यस सर ओके। देखो यहाँ पर क्या हुआ है, इंस्टॉल हो गया। अब क्या दिख रहा है यहाँ पर आपको, नंपाई क्या हुआ, हमने दिखाया था ना नंपाई बाय डिफॉल्ट आता है, सी वन दिख हाँ रहा है कि यहाँ पर नहीं दिख रहा है, राइट। सपोज कर हम जाएंगे सी वन इंस्टॉल करेंगे, आया। आपको वर्जन देना होगा तो यहाँ वर्जन स्पेसिफाई कर सकते हो, लेकिन ये क्या बोल रहा है, बाय डिफॉल्ट ले रहा है। कोई और वर्जन देना चाहते हो तो यहाँ पर कर सकते हो, है ना, स्पेसिफाई वर्जन करके। हाँ तो ये आपका लाइब्रेरी जितना यहाँ से इंस्टॉल करना चाहते हो कर सकते हो, ठीक है। ये हुआ ओके मैनुअल प्रोसेस, आगे देखेंगे हम ऑटोमेटिक। हम मान लो 10 लाइब्रेरी दे रहे हैं, ऑटोमेटिक कैसे प्रोजेक्ट में इंस्टॉल होगा, वो सब चीज़ें बाद में देखेंगे। क्योंकि आप समझ रहे हो ना कि सपोज करो कि कोई प्रोजेक्ट बनाता होगा, राइट। हाँ तो आपका कोड आपने लिखा, सपोज करो कि पूरा प्रोजेक्ट है 10,000 लाइन का कोड है, राइट। अब ये हाँ कोड में ये मैं यूज कर रहा हूँ, है ना। तो मुझे कैसे पता कि आपने कौन कौन सा लाइब्रेरी यूज किया है, क्या क्या इंस्टॉल किया है, राइट। ये तो कोड में हाँ कहीं दिखता नहीं है। नहीं तो सर उसके लिए होता है कि रिक्वायरमेंट डॉट txt करके एक फाइल होती है, उसमें हम लोग लाइब्रेरी मेंशन करते हैं कि ये लाइब्रेरी हम डिपेंडेंसी क्या क्या यूज कर रहे हैं, राइट। तो डिपेंडेंसी के लिए हम अलग फोल्डर बनाते हैं, वो सब कैसे होगा, वो सब बाद की चीज़ है। अरे हम बेसिक सीख रहे हैं लाइब्रेरी इंस्टॉल कैसे करते हैं, ओके सर लेकिन बेसिक आपको आइडिया आ रहा है ना, कि सपोज करो कि आपको दिमाग में आ रहा होगा, राइट, कि ये मान लो मैंने कोड दे दिया आपको, हाँ लाइन का कोड लिखे कि ये तुम कल एग्जीक्यूट करना और हाँ ये चीजें हमको चाहिए,
तुम चलाओगे तो तुम्हारे सिस्टम पे चलेगा क्या? नहीं चलेगा। नहीं चलेगा, क्यों नहीं चलेगा? कि लाइब्रेरी इंस्टॉल्ड नहीं नहीं है। है, जो डिपेंडेंसी है वो इंस्टॉल नहीं है। तो आपको क्या आप इससे पता चलेगा कि क्या क्या डिपेंडेंसी चाहिए, राइट? हाँ तो डिपेंडेंसी लिस्ट क्या होता है, कोई भी काम करता है तो एक डिपेंडेंसी लिस्ट का ट्रैकर रखता है, ठीक है ना? तो हाँ उसके लिए भी ऑटोमेटिक प्रोसेस होता है कि उसको आपको डायरेक्ट वो फाइल को ही एग्जीक्यूट करना है, तो ऑटोमेटिक क्या होगा, जितने सारे डिपेंडेंसी हैं वो इंस्टॉल्ड हो जाएंगे, क्लियर? तो वो आपको मैनुअली एक एक पैंडा जाके, एक एक सीबॉन जाके इंस्टॉल करना नहीं पड़ेगा। करना पड़ेगा। अब देखो, पहले हमको क्या दिख रही थी, ये सब लाइब्रेरी नहीं दिख रही थी, नहीं पिलो सर, साइडर नहीं दिख रही थी, ठीक है ना? लेकिन ये सब किसके साथ आ गई, सीबॉन के साथ बाय डिफॉल्ट मिल गई हमको फ्री में, है ना? क्लियर? अब देखो यहां से एरर चला गया कि नहीं, ऑटोमेटिक है पांडा वाला, सीबॉन यस सर। वाला, देखो सीबॉन आ गया। अब मैं एक करता हूं आपका एसकेल, ये देखो, तो ऐसे चीजें होती है। उसके बाद आती है इम्पोर्ट, बहुत तो सारी लाइब्रेरी है, वो आगे हम पढ़ेंगे। अगर हम इसको रन करेंगे, अभी अपडेट हो रहा है वो, ठीक है, जितनी हमने लाइब्रेरी इंस्टॉल की है ना, अपडेट कर रहा है। यस तो वो सर। चीज़ें देख लेते हैं हम, यहाँ लाइब्रेरी इंस्टॉल करने हम सीख गए हाँ सीबॉन्स में, अनाकोंडा में भी, पाइथन में भी सीख गए, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हो गई, अब हम लोग पाइथन लैंग्वेज का सिंटैक्स पढ़ेंगे, ठीक है, क्या होता है, कैसे करेंगे इसको, ठीक है। तो फर्स्ट होता है कि पाइथन्स में सिंटेक्स होते क्या क्या है ना? तो हाँ कोई भी पाइथन्स में, अभी वो हम यहाँ पर बेसिक चीजें हैं तो यहीं पर हम देखेंगे, फिर से ये जो है आपका पाइचम में बाद में देखेंगे, ओके ठीक सर। है। अब देखो ये क्या बोल रहा है, एसकेलन नहीं है, है ना? नहीं सर। तो क्यों नहीं है, क्योंकि हमने इंस्टॉल ही नहीं किया है ना, कह रहा है इंस्टॉल ही नहीं किया है। अगर मैं इसको कमेंट करूंगा तो कमेंट भी कैसे करते हैं, सब चीजें बेसिक है, बाद में डिटेल। तो मैं इसको रन करता हूँ, तो दो लाइब्रेरी हमने इंस्टॉल नहीं किया था, राइट? तो नहीं सर। अभी आ गया, कोई एरर नहीं, ठीक है। तो ये चीजें हो गई, अब हम लोग पढ़ते हैं सिंटेक्स के बारे में, ठीक है। तो ईच लाइन जो पाइथन में हम लोग लिखते हैं, अ स्क्रिप्ट, ठीक है, एक स्टेटमेंट होता है, जितने भी लाइन्स आप लिखते जाओ, ठीक है। तो मतलब क्या होता है, इसको भी हम कमेंट कर देते हैं, जरूरत नहीं है, यहां से हमने ए इक्वल टू क्या लिख दिया, 10। एक क्या हो गया, एक स्टेटमेंट हो गया, ठीक है। अब यहाँ बी इक्वल टू फिर 10 हम नहीं लिख सकते हैं, कुछ तो देना पड़ेगा, एरर मार दिया, ठीक है। लेकिन अगर हमने क्या किया, ऐसे लिख दिया तो कोई एरर नहीं हुआ, क्यों? क्योंकि इसका मतलब क्या हुआ, ए का वैल्यू 10, बी का वैल्यू 20 है ना। लेकिन ऐसे लिख देंगे हम तो एरर मार देगा, उसको नहीं समझ में आ रहा। लेकिन ईच लाइन क्या हो गया, ये स्टेटमेंट हो गया हमारा, ठीक है। अब ये क्या बोल रहा है कि जो बैक स्लैश ज्वाइन स्टेटमेंट स्पेन ओवर द मल्टीपल्स लाइन, ठीक है, इसको हम लोग यूज करते हैं। सेमी कॉलम क्या है, सेपरेट मल्टीपल लाइन स्टेटमेंट इन द सिंगल लाइन, आइडेंटिफिकेशन क्या होता है, ठीक है। तो पहला चीज है कि यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, अब मान लो एज कल टू बी हो गया, अब सिंगल लाइन्स में लिखना चाहते हैं उसको, क्या करेंगे हम लोग, ए कॉमा, बी ठीक है, एफ ही नहीं असाइन होगा, तो ना इसको हम ऐसे लिखना पड़ेगा, ठीक है। तो हर एक स्टेटमेंट बैक स्लैश से क्या होता है कि आपको जो है ज्वाइन स्टेटमेंट यूज करते हैं, ठीक है। तो ज्वाइन स्टेटमेंट कैसे हमको यूज करना होगा, सपोज करो कि आपको दो दो तीन तीन कंडीशंस लिखने हैं, ठीक है, हाँ
हेलो वर्ल्ड आया। तो अभी देखो कि ये जितने स्टेटमेंट्स है ये तीन लाइन का स्टेटमेंट है। हाँ तीन लाइन कैसे, तीन कंडीशंस है, लेकिन इसको कैसे लिखा इसने, ऐसे लिखा। नहीं तो आपको फाइनली कैसे लिखना पड़ता, इफ एल्स, इफ एल्स नहीं इफ एल्स है ही नहीं, एक ही स्टेटमेंट है देखो। हाँ हाँ ठीक है, ओके सपोज करो ए इज इक्वल टू 10 है, हाँ ठीक है, बी इज इक्वल टू आपका 20 है, सी इज इक्वल टू कितना 20 है, सच में नहीं होता, ठीक है, तीन स्टेटमेंट अलग अलग है, ठीक है। अब हमको क्या करना है कि ये चेक करना है कि ए अगर बी से बड़ा है, ठीक है, और बी जो है सी से छोटा है, ठीक है। तो अगर मान लो हमको लिखना है इफ ए ग्रेटर देन बी एंड बी लेस देन सी, कभी भी हम कोलन लिखते हैं, ठीक है। कोलन के बाद क्या होता है, एक लाइन स्पेस आइडेंटिटेशन बोलते हैं, बताता हूँ कैसे लिखेंगे। प्रिंट हमने किया मान लो ट्रू है ना, अभी एल्स कर दिया हमने फॉल्स, क्या हो गया है फॉल्स, क्यों, ये तो बी से बड़ा है, ठीक है, नहीं है ना, ठीक है। अब मान लो कि ये आपका लाइन बहुत बड़ा होता, नहीं समझे बात, तो सपोज करो कि ए जो होता ऐसे रहता, तो ये बी भी आपका ऐसे वेरिएबल से, तो मतलब होता है ना कुछ वेरिएबल बड़ा है, हाँ हाँ तो अभी देखो क्या हो गया यार, आपको देखने में अजीब लग रहा है ना, हाँ तो इसके लिए हम क्या करेंगे, ठीक है, एक स्टेटमेंट हो गया, इसको अगला लाइन में हमको लिखना है, इसके लिए बैक स्लैश कर देंगे और इसको मार देंगे, ठीक है। तो इससे फायदा क्या हो गया अपने को, एक ही स्टेटमेंट है लेकिन इसको हमें चेंज कर दिया पॉइंट, तो ये क्या होगा कि नेक्स्ट लाइन पर उसको लिखना है लेकिन वो उसी लाइन का स्टेटमेंट है, हाँ रहा हूँ ना, ये समझ गया, ये जो बैक्स हम लोग फॉरवर्ड स्लैश लिख रहे हैं बस स्प्लिट कर रहे हैं, बट ये लाइन जो है एक ही लाइन है, यस क्लियर, आया कि नहीं आया समझ में आपको, आया सर, ओके वेरी गुड। तो उसके लिए हम लोग ए यूज करते हैं, ठीक है। अब क्या होता है कि आपको सेमी कोलन है, ठीक है, सेमी कोलन क्या कर रहा है, मल्टीपल लाइन स्टेटमेंट को सिंगल लाइन में लिखना है। सपोज करो यहाँ पर हम लोग क्या लिख रहे थे, ए इजकल टू 10 सेमी कॉलम कर दिए, बी इजकल टू 20 20 अभी काम कर गया कि नहीं कर गया, कर गया सर। अगर मैं इसको नहीं लिखूं तो हमें क्या करना पड़ेगा, सेपरेट लाइन पे, तो सेमी कॉलम क्या होता है कि सेपरेट सेपरेट लाइन के स्टेटमेंट को एक लाइन के स्टेटमेंट में लिखना है, तो अपना सेमी कॉलम, अब ए का वैल्यू चेक करोगे तो आ गया, बी का वैल्यू चेक करोगे तो आ गया, सी का वैल्यू आप चेक करोगे तो आ गया, यस सर। अब देखो इंडेंटेशन क्या होता है, इंडेंटेशन जो पाइथन में सबसे इंपॉर्टेंट है, ठीक है, क्योंकि आप जावा में कहीं पढ़े होंगे, सपोज करो कि मैं लिख दिया ए इक्वल टू 10 है ना, बी इक्वल टू 20 सी इक्वल टू मान लो लिखा 30, तो हमने क्या किया इफ ओके बी ग्रेटर देन बी बी प्रिंट सी, हमने ऐसे लिखा, ठीक है, एल्स चलेगा नहीं चलेगा, नहीं क्योंकि
एक्सपेक्टेड है इंटेंडेड ब्लॉक। तो पहले हम लोग जावा में जो पढ़ते थे तो क्या पढ़ते थे भाई, कि इफ और एल्स के बीच का स्टेटमेंट जो है किसी क्लोज और ओपन ब्रैकेट के अंदर होना होना चाहिए चाहिए। ना, यस कंडीशन और स्टेट कंडीशनल स्टेटमेंट क्या होना चाहिए पता चलना चाहिए। कंडीशन। तो कंडीशनल स्टेटमेंट यहाँ पर क्या है, इंडेंटेशन है, मतलब कि एक एक लाइन का है। सपोज करो, अब हम बता रहे हैं, सपोज यहाँ पर हो गया हमारा ए इज इक्वल टू बी, ठीक है, तो ए ग्रेटर देन बी, तो कोई भी कंडीशन आएगा तो क्या होगा, पहले तो यहाँ पर कोलन यूज करते हैं हम, कोलन के बाद क्या होता है, जैसे हम इंटर मारते तो ऑटोमेटिक ले लेता है, नहीं भी लेगा तो एक कोलन के आगे हमको टाइप करना पड़ता है इस स्टेटमेंट के आगे, ठीक है। तो अब क्या हुआ ये कि ए इज इक्वल टू वी, तो हमने कोलन लिखा, सी लिखा, अब सी इज इक्वल टू, मान लो डी इज इक्वल टू, हमने क्या लिखा, ए प्लस बी लिखा, ठीक है। तो ए क्या हो गया, इसके स्टेटमेंट के अंदर चलेंगे, नहीं तो ए क्या होगा, इसके स्टेटमेंट के। अब एल्स क्या यहाँ एग्जीक्यूट होगा क्या, नहीं होगा, नहीं होगा सर। तो एल्स को इसको सामने रखना पड़ेगा। अब देखो ये प्रिंट सी भी क्या है, पता चले प्रिंट सी किसका स्टेटमेंट है, पूरी लाइन का स्टेटमेंट है, देख रहे हो ना यहाँ पर। तो हाँ एल्स के लिए क्या है, कुछ भी नहीं है। अब देखो तो यस अभी भी आप एग्जीक्यूट करोगे तो ए एरर मारेगा, एक्सपेक्टेड इंटेंडेंट ब्लॉक, क्योंकि ये जो इंटेंडेशन है इसके लिए एल्स के लिए नहीं है, तो एल्स के लिए भी हमको देना पड़ेगा। अभी प्रॉपर हो गया है यस ना, जैसे हम फॉर लूप क्लोज लूप पढ़ते हैं, ओपन एंड क्लोज ब्रैकेट, तो इस तरह से यहाँ भी होता है। अगर मैं यहाँ पर एक और कंडीशन लिखता हूँ, सपोज इफ है ना बी ग्रेटर देन बी, फिर हम लिखेंगे प्रिंट पे इसके अंदर जाएगा, हेलो इसको मान लो हम 30 किए, क्या हो गया, ए ग्रेटर देन बी हो गया, तो सी प्रिंट हो जाएगा 30, फिर डी को क्या करेगा, ए प्लस बी करेगा, मतलब 50, और एक हेलो प्रिंट होगा, राइट। अगर मैं इसको यहां लिखूंगा, ठीक है, तो ये क्या होगा, अब सपोज करो कि हमने स्टेटमेंट चेंज कर दिया, अगर स्टेटमेंट चेंज कर दिया प्रिंट, अब मेरे को बताओ क्या इसका आउटपुट होगा, ए बी से बड़ा है तो सी तो प्रिंट हो जाएगा, 30 प्रिंट होगा पहले, राइट, क्लियर है ना। हाँ अभी देखो 30 प्रिंट हो गया आपका, अब यहां पर क्या होगा, ए लाइन एग्जीक्यूट होगा या नहीं होगा, नहीं होगा होगा ना दोस्त, ए इसी के अंदर का ब्लॉक है ना, कंडीशन तो यहाँ पर आ रही है। तो ए के अंदर देखो, ए का ओपन कहाँ से हो रहा है, यहाँ से हो रहा है, राइट, जाएगा तो इसके अंदर इफ तक ये जाएगा, जाएगा नहीं जाएगा, और प्रिंट तक भी जाएगा, राइट। तो पहला प्रिंट सी होगा या नहीं होगा, होगा। होगा, 30 आ गया आउटपुट, ठीक है। हाँ नेक्स्ट नेक्स्ट लाइन क्या एग्जीक्यूट होगा, ये वाला होगा या नहीं होगा, नहीं होगा, तो डी का वैल्यू कितना आ जाएगा, 50, ठीक है। अब ए लाइन एग्जीक्यूट होगा या नहीं होगा, होगा होगा, ऑफ कोर्स होगा, बट ए कंडीशन ट्रू होगा तब इसके अंदर जाएगा, नहीं तो नहीं जाएगा, नहीं जाएगा राइट। तो यस अब ए डी 20 से छोटा है, नहीं है, 50 नहीं डी का वैल्यू आया, बी कितना है, 20 है, तो ट्वेंटी इसके अंदर नहीं जाएगा। नहीं तो ए लाइन एग्जीक्यूट होगा या नहीं होगा, होगा होगा, तो फाइनल आउटपुट हमारा क्या आएगा, 30 एन हेलो, हेलो नाउ मैंने चेंज कर दिया इसको, स्मॉल भी प्रिंट होगा, द कंडीशन सेटिस्फाइड हो गया। हाँ इससे बाहर निकलेगा तो ये बाहर का लाइन है, तो बाहर का लाइन भी एग्जीक्यूट होगा या नहीं होगा, सर अगर ऊपर का एग्जीक्यूट होगा तो ये नहीं होगा। क्यों नहीं होगा, क्योंकि देखो यहां तक आएगा ये, हाँ इसके देखो इसके ए ग्रेटर देन बी है, तो इसके अंदर जो भी लाइन से सारे एग्जीक्यूट होंगे, राइट, हाँ फर्स्ट लाइन, सेकेंड लाइन, थर्ड लाइन, फोर्थ फोर लाइन, क्लियर। और यस थर्ड लाइन ट्रू होगा तब आगे इसके अंदर जाएगा, हाँ तो डी बड़ा है इससे बी से, क्योंकि डी का वैल्यू कितना हो गया,
50, पचास बी का वैल्यू कितना है 20, तो ट्वेंटी दिस लाइन विल एग्जीक्यूट, क्लियर? यस सर तो अभी हमारा फाइनल्स क्या आ जाएगा, ए भी एग्जीक्यूट होगा, ए भी एग्जीक्यूट होगा, क्लियर? यस सर क्लियर वेरी गुड। तो ये हमारा हो गया, ठीक है। स्पेस और टाइप बिगिनिंग ऑफ द लाइन इज कंसीडर आइडेंटिफिकेशन लेवल ऑफ द लाइन, ये तो समझ में आ गया होगा आपको, ठीक है, कि कोई भी चीजें वहां पर हम क्या देंगे, स्पेस देंगे। ठीक है, स्टेटमेंट विच सेम एज लाइक कमेंट्स, सिंगल कमेंट, मल्टीपल्स कमेंट्स, ओके। उस कमेंट्स हमने देखा अभी, राइट? कमेंट्स को हमको सिंगल कमेंट, सपोज करो कि मैं इसको एग्जीक्यूट कर रहा हूँ, पीस दे दिया, ठीक है। हाँ, मैं ए इज इक्वल टू कितना कर दिया, अब इसको मैं सपोज करो कि एग्जीक्यूट नहीं करना चाहता हूँ, तो क्या करूँगा, सपोज करो कि प्रिंट, तो मुझे एग्जीक्यूट, मतलब ये लाइन क्या होना चाहिए, स्किप होना चाहिए, ठीक है। अब दूसरा चीज क्या होती है कि सपोज करो कि आपको लिख दिए हम लोग, एरर मारेगा, यस मारेगा ना। अब इसको आपको क्या करना है, हमको कमेंट करना है। सपोज करो सी इज कल टू, हमने हमारा क्या है 10 है, बी इज कल टू 20 है, डी इज कल टू बी प्लस सी है, ये डी का वैल्यू हम प्रिंट कर रहे हैं। एरर मार रहा है, yes. हमने क्या लिखा, राइट ऑफ टू नंबर्स, जैसे हम करेंगे क्या होगा, इनवैलिड। क्यों? क्योंकि ये कुछ हम बता ही नहीं रहे हैं इसको कि ये लाइन है क्या, राइट? यस। तो इसको हम क्या कर देंगे, कमेंट, कमेंट हो गया है, ठीक है। अब देखो ये हो गया सिंगल लाइन कमेंट, अब आपका क्या है, तीन तीन लाइन है आपका सपोज करो, ठीक है। तो उसको तीन तीन को कमेंट करने से अच्छा है, हमको पता है कि सबको कमेंट करना ही है, तो ट्रिपल कोट यहाँ मारो, आया समझ में? आया सर। तो कमेंट कितने तरीके से हम लोग करेंगे, दो तरीके से, एक तो सिंगल या तो मल्टीपल लाइन को क्या करेंगे, कितनी भी लाइन से उसको ट्रिपल कोट के अंदर डाल दो, सारे कमेंटेड हो गए। अब इसके बीच में कुछ लिखोगे डी इक्वल टू जो भी है, उसका कोई मतलब नहीं है, ठीक है। अब पाइथन नेमिंग कन्वेंशन, डिस्प्ले इनपुट आउटपुट और यूजर इनपुट, ठीक है। नेमिंग कन्वेंशन हम कल देखेंगे, ठीक है। डिस्प्ले आउटपुट हमने देख लिया, प्रिंट स्टेटमेंट जो है हमारा डिस्प्ले आउटपुट है, ठीक है। और इनपुट क्या होता है, सपोज करो कि ए इक्वल टू, हम क्या हो रहा है अभी, वैल्यू हमको यहाँ पर 10 लिख रहे हैं, तो क्या हुआ, इस तो फिक्स वेरिएबल, राइट? तो जब भी एग्जीक्यूट करोगे, ठीक है, हमको क्या करना है, एक डायनेमिक एडिशन करना है कि जब मैं एग्जीक्यूट करूँ तब वैल्यू मांगे, राइट? उसके लिए क्या होता है, इनपुट होता है नंबर, बी इज कल टू इनपुट, और हमने क्या किया, प्रिंट किया ए प्लस, क्या बोल रहा है, लेकिन मैंने तो एडिशन लिखा था,
है ना। तो जब भी आप यूजर को इनपुट देते हो तो ऑलवेज इट टेक्स एज ए स्ट्रिंग, समझ में आया। यस तो स्ट्रिंग वैल्यू को आप सपोज करो हमने क्या किया, ए 10 हो गया और ए प्लस किया हमने 20, आउटपुट कैसा दिखेगा? सही दिखेगा ना। अगर हमने किया 10 प्लस किया हमने 20, कैसे दिखेगा आउटपुट? 30 दिखेगा। तो हमने क्या बोला, जैसे हम डालते हैं इनपुट को तो क्या करता है, स्ट्रिंग लेता है। एसटीआर को क्या बोलते हैं, स्ट्रिंग। समझ में आया आपको? तो अभी इसको बनाना होगा तो हमें क्या करना पड़ेगा, इंटीजर। तो क्या हो जाएगा, इंटीजर। सर और एक ब्रैकेट, ठीक है। ऐसा वो प्रिंट भी हमने देखा, ठीक है, इन कमेंट्स भी देखा, इंडेंटेशन शो क्या कैसे कैसे जाएगा, ये सब बेसिक चीजें हम लोगों ने देखा, ठीक है। कल पेपर स्टैंडर्ड क्या होता है बताता हूँ आपको, कि जो पाइथन्स में आप जो भी चीजें लिखते हो, वेरिएबल, मेथड, क्लास, है ना। देखो जैसे कि हम लोगों ने लिस्ट, है ना, ये सारी चीजें हम पढ़े हैं। उसके बाद क्लास है, ऑब्जेक्ट है, कंस्ट्रक्टर है। तो हम जो भी चीजें अपने खुद से लिखते हैं उसकी नेमिंग कन्वेंशन क्या होगी, है ना। वो सारे चीजें पाइथन्स में एक इंटरनेशनल स्टैंडर्ड सेट किया गया है, पेपर स्टैंडर्ड, ठीक है, PEP 8, ठीक है। तो वो क्यों सेट किया गया है, कि सबको पूरे इंटरनेशनल लैंग्वेज पर कोई भी चीजें लिखा जाए तो उसकी राइटिंग स्किल क्या होनी चाहिए, सेम होनी चाहिए। तो सबको समझेगा वो क्लास का वेरिएबल्स है, वो स्ट्रिंग का वेरिएबल्स है, वो इंटीजर का वेरिएबल्स है ना। तो क्या होगा कि एक प्रोग्रामिंग स्टैंडर्ड आएगा, तो कोई भी कुछ भी लिखेगा अपने मन से, राइट। तो वो अच्छा दिखेगा भी नहीं। तो वो चीजें डे बाय डे पेपर स्टैंडर्ड कल मैं बताऊंगा आप लोगों को, हाई लेवल में पेपर स्टैंडर्ड। फिर डे बाय डे जैसे हम लोग प्रैक्टिस करेंगे तो पेपर स्टैंडर्ड हमारा एक वन बाय वन हम लोग देखेंगे, ठीक है। तो इतना बेसिक्स हुआ। कल में बेसिक कराने के बाद फिर आप लोग को असाइनमेंट दूंगा, ठीक है। कल हम लोग देखेंगे कि यहाँ पर अभी देखो अभी प्रोग्रामिंग्स का ज्यादा स्कोप है नहीं अभी, ठीक है। हम लोग वन बाई वन जाएंगे। तो कल टुमारो लाइक कीवर्ड्स, आइडेंटिफायर, कमेंट्स, वेरिएबल, डेटा टाइप, ऑपरेटर्स, ओके, लूपिंग हम लोग देखेंगे, ब्रांचिंग देखेंगे कैसे होता है, ठीक है। तो यहाँ तक आपका जो है पूरा बेसिक्स आएगा, ठीक है। यहाँ के बाद फिर मैं असाइनमेंट और आप लोगों से प्रैक्टिस स्टार्ट कराऊंगा, क्योंकि उसके बाद आप मतलब कि रियल थोड़ा सा प्रोग्रामिंग होगा। अब एडिशन सब्सट्रैक्शन का ए प्लस बी का आप लोगों से कोडिंग कराने से कोई मतलब नहीं है, ठीक है। तो फर्स्ट वी विल ट्राई टू कवर द बेसिक थिंग्स एंड देन ओके थोड़ा बेसिक हो जाएगा, उसके बाद हम लोग थोड़ा डीप प्रोग्रामिंग में आएंगे, लॉजिकली कैसे लिखेंगे, क्या लिखेंगे, है ना। ओके सर, ठीक है। ओके सर, ओके, गुड, थैंक्स, थैंक यू सर। कोई क्वेश्चन डाउट आप लोगों को यहाँ तक? नहीं सर, कोई नहीं।